कुत्ता रखने वाले के लिए स्वर्ग में कोई ऑप्शन नहीं है। स्वर्ग वो भी मेरे बच्चे के बिना? हमारा स्वर्ग तो वही है जहाँ हमारा बच्चा है। कोई इन्हें बताओ कि भैरव भगवान की सवारी भी कुत्ता ही होता है और पांडवों के साथ स्वर्ग में जाने वाला सबसे पहले कुत्ता ही था। यहाँ तक कि जब युधिष्ठिर का साथ उनके भाइयों और उनकी बीवी ने भी छोड़ दिया था तो एक कुत्ता ही था जो आखिर तक उनके साथ था। ऋग्वेद में सरामा नाम की कुतिया का वर्णन है जो हमेशा इंद्र के साथ इंद्रलोक में रहती थी। रामायण के अयोध्या काल में भी राज परिवार के लोग कुत्ता पालते थे। भगवान दत्तात्रेय के साथ 4 कुत्ते चलते थे। उन 4 कुत्तों को 4 वेद कहा जाता था। तब से लेकर आज तक कुत्तों को पालना अशुभ नहीं बल्कि शुभ माना जाता है। हमको और सारे जानवरों को भगवान ने ही तो बनाया है, तो कैसे कोई शुभ और कोई अशुभ हो सकता है। मेरा तो मानना है कि हर घर में एक डॉग अडॉप्ट करना चाहिए और अडॉप्ट नहीं कर सकते तो स्ट्रे डॉग्स को खाना जरूर खिलाना चाहिए।